फ्यूल फ़िल्टर को फ्यूल टैंक से खोल के जब हमने बाहर निकाला तो इसकी कंडीशन आप चेक कर सकते हैं, इसकी कितनी बुरी हालत है। और जो फ्यूल फ़िल्टर है वो आज तक ना तो रिप्लेस हुआ है। इसको क्लीन करने के लिए किसी ने ओपन किया है और उसकी जो फिटिंग है वो प्रॉपर की नहीं है। अब प्रेशर रिलीज़ जो वॉल है उसका जो क्लिप है वो भी आप देख सकते हैं एक साइड से बाहर निकला हुआ है और इसके जो रिंग हैं वो भी मतलब प्रॉपर फिक्स नहीं किए हुए हैं। अब प्रेशर रिलीज़ जो वॉल है उसको बाहर निकाल के मैं आपको दिखा भी देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैर से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज के वीडियो रात का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक 2018 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी हमारे पास आई है स्टार्टिंग की प्रॉब्लम के लिए। कस्टमर बता रहे हैं कि उन्होंने गाड़ी कुछ टाइम पहले परचेज की है और गाड़ी के अंदर जो प्रॉब्लम है वो बहुत टाइम से चल रही है। गाड़ी को जैसे ही आप पुश बटन से स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो गाड़ी फौरी से स्टार्ट नहीं हो रही है। गाड़ी जो है वो काफ़ी लंबे लंबे सेल्फ के ऊपर गाड़ी स्टार्ट हो रही है। कस्टमर बता रहे हैं कि मैंने जब से गाड़ी परचेज की हुई है स्टिल ऐसे ही पहले से प्रॉब्लम आ रही है और मैं तो ऐसे ही चला रहा था, लेकिन आजकल गाड़ी जो है वो ज़्यादा स्टार्ट कर रही थी, प्रॉब्लम मुझे ज़्यादा तंग कर रही थी। तो मैंने कहा क्यों ना मैं इसको चेक करवा लूँ। तो गाड़ी को करते हैं डायग्नोज करके देखते हैं कि गाड़ी को जो है स्टार्टिंग है वो क्यों प्रॉब्लम कर रही है। वो सारी की सारी डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम इसके चलते हैं गाड़ी के ऊपर, गाड़ी को डायग्नोजिकल जो काम सारे के सारा स्टार्ट करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर और गाड़ी की स्टार्टिंग जो है वो मैं आपको चेक करवा भी देता हूँ गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है। अभी गाड़ी को हमने स्टार्ट किया है और आप देख सकते हैं गाड़ी जो है वो अभी तक हमारी स्टार्ट नहीं हुई है। गाड़ी जो है वो जैसे आप पुश बटन को क्लिक करते हैं गाड़ी जो है काफ़ी लंबे लंबे सर्फ के ऊपर गाड़ी स्टार्ट हो रही है। लेकिन अगर गाड़ी आपकी परफेक्ट हो तो वन टच के ऊपर आपकी गाड़ी फौरी से स्टार्ट होती है, गाड़ी इतना लंबा सेल्फ लेती नहीं है। गाड़ी को अगर फौरी आप स्टार्ट करते हैं तो फिर कुछ ना कुछ बेहतर होती है। अगर गाड़ी को कुछ डिले करके आप कुछ सेकंड या 1 मिनट के बाद स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी जो है वो काफ़ी लंबे सेल्फ के ऊपर गाड़ी स्टार्ट होती है। अभी इसको स्टार्टिंग की जो प्रॉब्लम वाला काम है वो डायग्नोज करते हैं और आपको सारी की सारी डिटेल भी शेयर करते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहले हम इसका जो फ्यूल फिल्टर है उसको ओपन करके देखेंगे कि फ्यूल लाइन के अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। फ्यूल फिल्टर ओपन करने के लिए सीट इसकी हमने खोलने वाला काम स्टार्ट कर दिया है। नीचे वाली सीट हमने इसकी ओपन कर ली है और इसके साथ साथ इसकी जो बैक वाली सीट है इसको भी ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसका जो फ्यूल फिल्टर है उसको टैंक में से बाहर निकाल के डायग्नोज करते हैं कि उसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। क्योंकि कस्टमर कह रहे हैं कि ये प्रॉब्लम जब से मैंने गाड़ी परचेज़ की है तब से आ रही है। सीट्स दोनों की दोनों हमारी ओपन हो चुकी हैं और ये कवर आप चेक कर सकते हैं, ये हम ओपन करेंगे तो इसके नीचे हमारी फ्यूल की जो लाइन है वो भी लगी हुई है और इसके नीचे ही हमारा फ्यूल फिल्टर जो है जो फ्यूल टैंक के अंदर फिट है। प्लेट्स हमने खोल ली थी, उसके बाद इसकी फ्यूल लाइन वगैरह भी हमने ओपन कर ली थी, इसकी वायर भी हमने ओपन कर दी हैं और उसके बाद फ्यूल फिल्टर को ओपन करने वाला जो काम था वो हमने स्टार्ट कर दिया है। फ्यूल फिल्टर को ओपन करके इसको फिर हम फ्यूल टैंक से बाहर निकालते हैं, बाहर निकाल के फिर प्रॉपर इसको डायग्नोज करते हैं और सारी की सारी डिटेल आपको भी शेयर करते हैं कि गाड़ी के अंदर जो प्रॉब्लम है क्या वो फ्यूल फिल्टर से ही आ रही है या किसी और प्रॉब्लम से आ रही है। लेकिन हमें जो डाउट लग रहा है जो फ्यूल फिल्टर है वो भी आज तक इसका चेंज नहीं हुआ है और हो सकता है कि इसकी वजह से ही गाड़ी जो है वो इतनी लंबी प्रॉब्लम मतलब कर रही है, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम कर रही है। लेकिन हमारे सिस्टम के ऊपर हमने जब गाड़ी को चेक किया तो गाड़ी की जो माइलेज है वो काफ़ी ज़्यादा आ रही है, लेकिन मीटर के ऊपर जो माइलेज है वो काफ़ी कम आ रही है। फिर फ़िल्टर जो है फाइनली हमने गाड़ी में से बाहर निकाल लिया है। आप देख भी सकते हैं ये स्टिकर जो लगा हुआ है इसका मतलब है कि गाड़ी का फ्यूल फिल्टर आज तक इस चेंज ही नहीं हुआ है। इसके साथ साथ फ्यूल फिल्टर को किसी ने मतलब वॉश करने के लिए ओपन किया है तो काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं, ये वाला पाइप जैसा कि अंदर साइड पे फिट होता है ये भी नहीं लगा हुआ है। इसकी जो वायर हैं इसकी पंप की हैं, इसकी गेज की वायरें हैं वो भी सारी की सारी क्लिप से बाहर निकली हुई हैं। मतलब किसी ने इसको वॉश करने के लिए ओपन किया है तो दोबारा से प्रॉपर इसकी फिटिंग ही नहीं की है। हमें लग रहा है कि जो गाड़ी की प्रॉब्लम है वो फ्यूल फिल्टर के अंदर ही है। अब इसको ओपन करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। फ्यूल फिल्टर को ओपन करने के लिए इसका जो बॉक्स है वो हमने ओपन किया है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि फ्यूल फिल्टर जो है उसकी फ़िटिंग जो है वो भी प्रॉपर सही नहीं है और इसके साथ साथ इसका जो प्रेशर रिलीज़ वॉल है वो उसका क्लिप प्रॉपर फिक्स ही नहीं है। एक साइड से जो क्लिप है वो बाहर निकला हुआ है और इसके साथ साथ इसका जो रिंग है उनकी भी फिटिंग सही नहीं है। रिंग जो है वो आपको ब्लैक कलर का नज़र भी आ रहा होगा, वो बाहर निकला हुआ नज़र आ रहा है। अब इसको सारे का सारा ओपन करके कम्प्लीटली इसको डायग्नोज करते हैं और सारी की सारी डिटेल आपको भी साथ साथ शेयर करते हैं। क्लिप जो था वो हमने रिमूव करने वाला काम स्टार्ट कर दिया है और आप देख भी सकते हैं। इस क्लिप को ओपन करके मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
ये वाला क्लिप हमने ओपन कर लिया है और ये क्लिप जो है वो ये भी फारिग हो चुका है, टेढ़ा हो चुका है। प्रेशर रिलीज वॉल्व जैसे ही हमने बाहर निकाला है तो इसकी फिटिंग जो है वो भी उल्टी हुई हुई है। अब मैं आपको फिटिंग करके दिखाऊंगा प्रॉब्लम क्या। एक ये रिंग है, ये एक मतलब प्लास्टिक का कवर आता है, इसके नीचे रिंग आता है। पहले इसका प्लास्टिक कैप लगता है, इसके ऊपर इसका रिंग आता है। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, पंप के ऊपर भी पहले ये प्लास्टिक वाला कैप आएगा, इसके बाद इसके ऊपर रिंग आएगा और फिर ये फिट होगा फ्यूल पंप के अंदर, फिल्टर के अंदर। लेकिन इसकी फ़िटिंग ही सही नहीं की हुई है। अब कस्टमर को गाइड करते हैं, जो फ़िल्टर है इसकी कंडीशन भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। बेहतर यह है कि अभी फ़िल्टर आपका खुला हुआ है तो इसको आप चेंज कर लें। अगर कस्टमर ने कहा चेंज कर देंगे, अगर नहीं कहा तो हम इसको चेंज नहीं करेंगे। ये पुराने वाले हमारे क्लिप आ गए हैं और कैप वगैरह आ गए हैं, और ये भी नए वाले मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये आ चुके हैं हमारे पास नए वाले। इनकी फ़िटिंग वाला जो काम है वो स्टार्ट करते हैं। ये बिल्कुल ब्रांड न्यू नहीं है क्योंकि ये आते ही फ़िल्टर के साथ हैं, ये अलग से नहीं मिलते हैं। प्रेशर रिलीज वॉल्व के ऊपर हमने कैप और इसके जो रिंग हैं वो प्रॉपर फिक्स कर दिए हैं। पहले जैसे लगे हुए थे तब भी आपने देखे थे, और अभी के क्लिप भी आप देख सकते हैं कि इनकी फ़िटिंग जो है वो कैसे हुई हुई है। इसके साथ साथ जो पंप के क्लिप हैं वो भी हमारे लग चुके हैं, इसके ऊपर हमारा रिंग भी लग चुका है, और आप देख सकते हैं सारी की सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल डन हो चुकी हैं। अब इन चीज़ों को इसका जो पंप है उसको और प्रेशर रिलीज वॉल्व को फ़िल्टर के अंदर फिट करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं जो पंप था वो भी हमारा फिट हो चुका है। पंप के साथ साथ जो प्रेशर रिलीज वॉल्व था वो भी हमारा लग चुका है। प्रेशर रिलीज के साथ साथ इसके जो कवर था, जो कैप था जिसके साथ ये लॉक होता है, वो भी हमने चेंज कर दिया क्योंकि पहले वाला जो था वो काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुका था। हमें मतलब प्रॉब्लम आ सकती थी कि कैप जो है अगर बाहर निकले तो दोबारा से ये प्रॉब्लम कर सकती गाड़ी। ये पुराना सामान इसका है, और ये वाला जो कैप है ये काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुका था, ये भी हमने चेंज कर दिया ताकि गाड़ी जो है इसकी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाए, गाड़ी के अंदर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो। अब इसको करते हैं कंप्लीट। फिर फ़िल्टर जो था हमारा कंप्लीट हो चुका है। प्रॉपर इसकी जो पाइप वगैरह थे, इसकी जो वायरिंग थी, उनको प्रॉपर हमने क्लिप के अंदर लगा दिया है। कंप्लीटली हमारा जो फ़िल्टर था 100% डन हो चुका है। अब इसकी जो फिटिंग वाला काम है वो भी सारे का सारा स्टार्ट करते हैं, और सारी की सारी डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप साथ साथ शेयर भी करते हैं। क्योंकि गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम ही इस चीज़ की आ रही थी, वो तो हमने प्रॉपर अच्छे तरीके से इसको चेक कर लिया है। क्योंकि प्रेशर रिलीज जो वॉल है उसकी फ़िटिंग ही किसी ने गलत की हुई थी, उसके जो रिंग हैं वो भी उल्टे लगे हुए थे। अब यही मैकेनिक के हजरात, मतलब मैकेनिक लोकल के हजरात के जो हालात हैं वो आप देख सकते हैं। फिर फ़िल्टर जो था वो फिट करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। फिर फ़िल्टर को प्रॉपर टॉर्क करते हैं फ्यूल टैंक के अंदर। टॉर्क करने के बाद इसकी जो बाकी वाला काम है वो भी सारे का सारा स्टार्ट करते हैं, और इसकी स्टार्टिंग वगैरह आपको डिटेल में चेक करवाते हैं कि गाड़ी की जो स्टार्टिंग है क्या वो दोबारा से वैसे ही है या बिल्कुल डन हो गया है। क्योंकि जो मेन प्रॉब्लम थी वो जस्ट फ़िल्टर के अंदर ही थी, किसी और चीज़ की नहीं थी। इसीलिए कहते हैं कि ऐसे जुगाड़ आप लोकल वर्कशॉप से मत करवाएं, नहीं तो आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पहली तो बात है जो फ्यूल फ़िल्टर है ये क्लीन होता ही नहीं है, लेकिन आप अगर अपने दिल को तसल्ली देनी है तो आप इसको क्लीन करवा सकते हैं। लेकिन इस बंदे ने क्लीन करवाया तो ये देख सकते हैं कितनी बड़ी मुसीबत में ये पड़ा है। अब इसकी प्रॉपर फिटिंग नहीं करेंगे, सबसे पहले इसके क्लिप और पाइप वगैरह लगा के इसकी स्टार्टिंग वगैरह चेक करेंगे। अभी आगे हम फ्रंट साइड के ऊपर अभी गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं। पहले 1 टाइम 2 टाइम में इसका जो प्रेशर है उसको बिल्ड करेंगे, ताकि जो प्रेशर लाइन में फ्यूल है वो प्रॉपर मतलब एडजस्ट हो जाए, और उसके बाद गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। फर्स्ट स्टेप पे हमने गाड़ी को स्विच ऑन कर लिया है। अभी बंद करते हैं, फिर दोबारा इसको ऑन करते हैं कुछ सेकंड के लिए, 4-5 सेकंड के लिए इसको ऑन रखेंगे और दोबारा बंद करेंगे। फिर थर्ड स्विच के ऊपर इसको करेंगे स्टार्ट। हम गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। गाड़ी के अंदर किसी किस्म की अल्हम्दुलिल्लाह कोई नेक्स्ट प्रॉब्लम नहीं है। अब दोबारा से बंद करके फिर दोबारा से एक दफ़ा चेक करेंगे, और फिर कुछ टाइम के लिए गाड़ी को 5-10 मिनट के लिए बंद करेंगे और दोबारा से चेक करेंगे कि गाड़ी की जो प्रॉब्लम है वो ठीक हुई है या नहीं हुई है। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी को बंद किया और दोबारा स्टार्ट किया, दोबारा गाड़ी हमारी बिल्कुल परफेक्ट, गाड़ी बिल्कुल 1 टच के ऊपर स्टार्ट हुई है। गाड़ी का जो प्रॉब्लम था वो बिल्कुल हमारा डन हो चुका है। अब इसकी जो फिटिंग वाला काम है वो भी सारे का सारा स्टार्ट करते हैं, वापस हर चीज़ को वापस पैक करते हैं। फिर फ़िल्टर के ही प्रॉब्लम थी इस गाड़ी के अंदर। अब इसकी फ़िटिंग वाला जो काम है वो भी सारे का सारा स्टार्ट करते हैं। दोबारा से इसकी फ़िटिंग वाला जो काम था हमने स्टार्ट कर दिया है। गाड़ी को हमने कर दिया है बंद, क्योंकि गाड़ी की जो प्रॉब्लम थी उसको हमने डायग्नोस कर लिया है। क्योंकि जब तक हमने फ़िटिंग करनी है 5-10 मिनट लग जाएंगे, और दोबारा से गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। अगर तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाती है नॉर्मल 1 टच के ऊपर, इसका मतलब है कि फिर फ़िल्टर का ही इशू था, गाड़ी हमारी बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। अगर 1 टच पे स्टार्ट नहीं हो रही है तो हो सकता है गाड़ी के अंदर कुछ और भी प्रॉब्लम हो, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम थी
उसको हमने सॉल्व कर दिया है। और कस्टमर बता रहे हैं कि नेक्स्ट मैं इंशाल्लाह कभी भी लोकल वर्कशॉप में नहीं जाऊंगा। मुझे नहीं आइडिया था कि पहले वाले ओनर ने इसको रिपेयर करवाया है या क्या किया है, या मतलब मुझे आइडिया नहीं है, क्योंकि जब से मैंने गाड़ी परचेज़ की है तो गाड़ी की स्टार्टिंग ऐसे ही थी। लेकिन मैं अब काफ़ी तंग हो रहा था क्योंकि गाड़ी जो है वो काफ़ी लंबे लंबे साल पे स्टार्ट हो रही थी। तो मैंने कहा क्यों ना मैं होंडा से इसको चेक करवा लेता हूँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने गाड़ी का जो प्रॉब्लम था वो ज़्यादा हमने लंबा चौड़ा नहीं खींचा है, ज़्यादा डॉक्टरी नहीं की है, एग्जैक्ट हमने फॉल्ट डायग्नोस किया है और उस फॉल्ट को ओके करके गाड़ी कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। फिटिंग वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। गाड़ी की फिटिंग जो थी वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, सीट्स वगैरह दोनों की दोनों लग चुकी हैं, गाड़ी हमारी बिल्कुल पैक हो चुकी है, किसी किस्म का कोई काम नहीं है गाड़ी के अंदर। अब दोबारा से आते हैं गाड़ी के अंदर और इसको स्टार्ट करके चेक करते हैं कि गाड़ी की स्टार्टिंग कैसी है। फाइनली गाड़ी जो थी हमारी हमने स्टार्ट कर ली है और गाड़ी जो है वन टच के ऊपर हमारी स्टार्ट हुई है। इसका मतलब है कि गाड़ी हमारी बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। अब गाड़ी कस्टमर को डिलीवर करते हैं। और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं, हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन के अंदर अच्छा सा कमेंट भी करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम। तो गाड़ी को डायग्नोसिंग का जो काम था वो सारा का सारा हमने कंप्लीट कर दिया था। जब हमने गाड़ी को डायग्नोस किया तो पता चला कि गाड़ी का जो फ्यूल फिल्टर है वो पहले वाले ओनर ने उसको क्लीन करवाया था। जब उसने क्लीन करवाया तो जिस भी मैकेनिक ने फ्यूल फिल्टर को ओपन किया था उसने प्रॉपर उसको फिट ही नहीं किया। उसके जो पाइप थे वो भी सारे के सारे ओपन पड़े हुए थे, जो वायरिंग थी वो भी अपने क्लिप में फिट नहीं थी। उसके साथ साथ जो प्रेशर रिलीज वॉल है उसका जो रिंग था वो भी गलत फिट किया हुआ था, जिसकी वजह से फ्यूल लाइन के अंदर जितना भी प्रेशर है वो सारे का सारा टैंक के अंदर रिलीज हो रहा था और गाड़ी जो है वो स्टार्टिंग लंबी कर रही थी। क्योंकि जब गाड़ी हम स्टार्ट करते हैं तो फिर प्रेशर लाइन के अंदर प्रॉपर अगर फ्यूल होगा तो गाड़ी आराम से स्टार्ट हो जाएगी। जब उसका प्रेशर सारा रिलीज हो जाएगा तो गाड़ी की जो स्टार्टिंग है वो लंबी हो जाती है। प्रॉपर सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमने चेक किया। चेक करने के बाद कस्टमर को हमने गाइड किया कि आपकी जो गाड़ी है हमारे सिस्टम के ऊपर 2 लाख आ रही है, लेकिन गाड़ी की जो माइलेज है वो 99,000 आ रही है। कस्टमर कहते हैं ये मेरे लिए अलग परेशानी है कि गाड़ी का जो मीटर है वो भी रिवर्स है। कस्टमर को हमने गाइड किया कि इसका जो फिल्टर है उसको आप चेंज कर लें, क्योंकि आप दोबारा इसको ओपन करवाएंगे तो दोबारा आपको सारी की सारी लेबर पे करनी पड़ेगी। कस्टमर ने कहा फिलहाल जो फिल्टर है उसको आप ओके करके दोबारा फिट कर दें। जो जो पार्ट डैमेज थे, ख़राब थे, वो हमने अपनी तरफ से चेंज करके लगा दिए हैं। गाड़ी को बिल्कुल ओके करके परफेक्ट करके हमने गाड़ी कस्टमर को डिलीवर कर दिया है। वो सारी की सारी डिटेल मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर किया। गाड़ी की जो स्टार्टिंग थी वो बिल्कुल जेन्युइन तरीके से हो चुकी थी और गाड़ी ओके करके हमने कस्टमर को डिलीवर कर दिया। कस्टमर हमारे काम से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश थे। आई होप आज की वीडियो का आज का व्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। मजीद इस तरह की वीडियो के साथ व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर लें। साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के व्लॉग इससे जल्द आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।